Hello everyone, welcome back to my channel. In this video, I have brought a new poem of class 8 of Navgeet from Karnataka, written by Harisankar Kashyap ji. First, let us see here. इस कविता के द्वारा बच्चे जीने की कला सीख सकते हैं. कष्ट के समय में भी हंसते रहने और सबको सुख देते रहने की कला का परिचय दिलाना इस कविता का उद्देश्य है. फर्स्ट विल सी द हार्ड वर्ड्स. जीने, लिव, सीख, लर्न, कष्ट, ट्रबल, समय, टाइम, हंसते, लाफिंग, सुख, हैप्पीनेस, परिचय, इंट्रोडक्शन, उद्देश्य, पर्पस. तो हरिशंकर कश्यप जी की ये कविता हमें जीवन जीने की कला सिखाती है. इसमें ये संदेश दिया गया है कि हमें कठिनाइयों और कष्टों के समय में भी हंसते रहना चाहिए और अपने दुखों को दूसरों पर प्रकट के बजाय सबको सुख और खुशी देने का प्रयास करना चाहिए. ओके, तो थ्रू दिस poem children can learn the art of living. The purpose of this poem is to introduce the art of smiling even in difficult situation, how to give happiness to everyone. That also we can learn from in this poem. Before moving on this poem, first let us see the कवि परिचय. श्री हरिशंकर कश्यप हिंदी के प्रसिद्ध बाल साहित्यकार हैं. अपने बच्चों के लिए अत्यंत रोचक, मनोरंजक व ज्ञानवर्धक एकांकी कविताएं, कहानियां तथा जीवनियां लिखी है. आपकी कुछ प्रसिद्ध पुस्तकें हैं फूलबाड़ी, झरना, मेरे देश के महान बालक, मेरे देश के मंदिर, मेरे देश की महान नारियां, मेरे देश के ऋषि मुनि, मेरे देश के संत महात्मा, देश की आन पर पूजा के फूल. आपकी रचनाओं के मूल तत्व राष्ट्रभक्ति, भारतीय धर्म और संस्कृति है. तो यह श्री हरिशंकर कश्यप Ji is a famous children's writer in Hindi. He has written very interesting, entertaining and informative one-act plays, poems, stories and biographies for children. Some of his famous books are, these are फूलबरी, झरना, मेरे देश के महान बालक, मेरे देश के मंदिर, देश. तो आपकी रचनाओं के मूल तत्व राष्ट्रभक्ति, भारतीय धर्म और संस्कृति है. Elements of his works are patriotism, then Indian religion or culture. Now let's see here. First I read the full poem, then line by line I will explain. फूल सदा हंसते रहते हैं, खिल खिल कर झड़ते रहते हैं, रंग बिरंगी मोहक छवि से, अपने अंतर की सुगंध से, तन से, मन से, निज जीवन से सब जग को सुरभित करते हैं. फूल सदा हंसते रहते हैं, रहो सदा सबसे हिल मिल कर, कष्ट सहो जीवन में हंस कर, जियो सदा सबको सुख देकर, फूल यही हमसे कहते हैं, फूल सदा हंसते रहते हैं. Now we'll see the hard words. फूल, फ्लावर, हंसते, हंसना, लव और हंसते, लविंग. खिल खिल मीन्स ब्लूमिंग, झड़ते, झरना, फॉल और फॉलिंग. रंग बिरंगी, कलरफुल, मोहक, लवली, छवि, इमेज. देन निज, ओन, जग, वर्ल्ड, सुरभित मीन्स फ्रेग्रेंट. तो यह फूल सदा हंसते रहते हैं. तो फूल हमें ये सिखाते हैं कि जीवन में चाहे कोई भी परिस्थितियाँ आए, हमें क्या करना है, हमेशा खुश रहना चाहिए, हंसना चाहिए. वे मीन्स फूल हमेशा क्या करते हैं, कठिनाइयों या अपने नष्ट हो जाने की चिंता किए बिना हर समय खिलते हैं और अपनी मुस्कान से दुनिया को सुंदर बनाते हैं. ओके, खिल खिल कर झड़ते रहते हैं. तो फूल अपने जीवन चक्र सहजता से स्वीकार करते हैं. वे खिलते हैं, सुगंध और सुंदरता से संसार को आनंदित करते हैं और फिर बिना किसी दुख के मुरझा भी जाते हैं.
ये हम लोगों को सीखना होगा फूल से कि परिवर्तन ही जीवन का नियम है। ओके, देन रंग बिरंगी मोहक छवि से अपने अंतर की सुगंध से तन से मन से जीवन से सब जग को सुरभित करते हैं, फूल सदा हंसते रहते हैं। तो रंग बिरंगी मोहक छवि से मीन्स फूल विभिन्न रंगों और आकृतियों में खिलती है जो उनकी विविधता दर्शाते हैं। इसी प्रकार मनुष्यों को भी अपनी विशेषताओं और गुणों को निखारते हुए दूसरों के जीवन को सुंदर बनाने का प्रयास करना चाहिए। ओके, तो हियर द पोएट beautifully expresses the selfless and joyful nature of flowers. Flowers are always smiling, symbolizing happiness, warmth, and even cheerful attitude, no matter the circumstances. They always blooming with grace and spread joy around them, even when they fall without any sorrow or regret. ओके, तो रंग बिरंगी मोहक छवि से अपने अंतर की सुगंध से तन से मन से निज जीवन से सब जग को सुरभित करते हैं। मीन्स फ्लावर्स डू नॉट गिव देयर ब्यूटी एंड फ्रेग्रेंस जस्ट फॉर देमसेल्फ, दे ऑफर इट टू द वर्ल्ड। द पोएम इंस्पायर्स अस टू लिव लाइक flowers, always keep smiling, then spreading joy and making the world a better place with our actions, kindness, and positive attitude or positive energy. Okay, the next stanza. Now here hard words are रहो means stay, सदा means always, सबसे हिल मिलकर मतलब stay with everyone, सुख happiness। तो रहो सदा सबसे हिल मिलकर मतलब फूल कभी अकेले नहीं खिलते, वे हमेशा समूह में होते हैं और एक साथ मिलकर बगीचे की शोभा बढ़ाते हैं। इसी तरह मनुष्यों को भी क्या करना है, समाज में प्रेम और मिलजुल कर रहना चाहिए और एक दूसरे के सहायता करना चाहिए, एक दूसरे के साथ देना चाहिए। ओके, देन कष्ट सहो जीवन में हंसकर मतलब फूलों को भी तेज धूप, बारिश और तेज हवाओं का सामना करना पड़ता है, लेकिन वे कभी शिकायत नहीं करते, वे हमेशा मुस्कुराते रहते हैं। ये हमें सीखना है कि जीवन में कठिनाई तो आएगी, लेकिन हमें उन्हें मुस्कान के साथ सहना चाहिए और कभी हार नहीं मानना चाहिए। Like flowers, so flowers also stay with heat, heavy rain, strong winds, yet they have never any complaint. They continue to bloom with smile. So this teaches us that life will always have challenges, but instead of being discouraged, we should face them with courage and positive attitude. ओके, जियो सदा सबको सुख देकर, फूल यही हमेशा कहते हैं। मीन्स फ्लावर्स डू नॉट एग्जिस्ट जस्ट फॉर देम सेल्व्स, दे स्प्रेड देयर फ्रेग्रेंस एंड ब्यूटी selflessly, then bringing joy to everyone around them. Similarly, we should live a life that spread happiness to everyone, then kindness, goodness to others. ओके, तो फूल यही हमेशा कहते हैं। मीन्स फ्लावर्स इंस्पायर्स अस टू ऑलवेज कीप स्माइलिंग, देन positive energy, give positive energy and spreading love, selfless and hardshipness gracefully. They remind us that life becomes meaningful when we make others happy and spread positivity. Okay, so this is the entire poem. Hope all of you understood, children. Next video will come with another new topic. Till then, thank you. Bye.